वहाँ साइड पे कुछ भी हो सकता है, इसलिए हेल्पर कोई नहीं जाएगा। जाएगा वही जो दनादन लोडिंग कर सके और मौका पड़ने पे मशीन लेकर भाग सके। चलो वहाँ साइड पे कुछ भी हो सकता है, इसलिए हेल्पर कोई नहीं जाएगा। जाएगा वही जो दनादन लोडिंग कर सके और मौका पड़ने पे मशीन लेकर भाग सके। चलो